अगर आपको गले का मसला है, आपको खांसी आ रही है, कुछ ऐसी खांसी आ रही है और आप घर में बैठे हैं, डॉक्टर के पास जाने का वक़्त नहीं है या इतने वक़्त में आप तकलीफ महसूस कर रहे हैं, आसान सा टोटका आपको बताता हूँ। आप घर में न सिर्फ 2 चीज़ें रख लें, वही दाना और मिस्री कूदा। इन 2 चीज़ों को अगर किसी बच्चे को आ रही है या बूढ़े को आ रही है, किसी को भी आ रही है, तो इन दोनों चीज़ों को ना वो हल्का सा थोड़ा-सा लेकर मुँह के अंदर रख लें। इसका जो पानी है वो चूसना शुरू कर दें। इसके इस्तेमाल से फ़ायदा ये होगा कि आपको जो खांसी आ रही है वो भी दूर हो जाएगी, आपके गले में जो घुघराहट है वो भी ठीक हो जाएगी। अगर आपके गले में कोई दर्द वगैरह है, कोई मसला है, तो वो भी इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से ठीक हो जाएगी।